नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे E to Z आयुर्वेद में। दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए लेके आए हैं सौंफ। दोस्तों सौंफ का फुल रिव्यू करने से पहले हम आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे कि यदि आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में बने हुए बेल आइकन को दबाएं ताकि ऐसे ही नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंच सके। तो दोस्तों आज हम जानेंगे सौंफ खाने के फायदे के बारे में। दोस्तों सौंफ में बहुत ही भरपूर मात्रा में आयरन, पोटेशियम, मैग्नीशियम और खनिज तत्व पाए जाते हैं जो आपके शरीर के लिए बहुत ही बेजोड़ और बहुत ही अच्छा दवा है। दोस्तों सौंफ का तासीर ठंडा होता है जो आपके शरीर को ठंडा महसूस करता है और आप सौंफ का इस्तेमाल गर्मियों में शौक से कर सकते हैं। दोस्तों सौंफ खाने के बहुत ही अनेक सारे फायदे हैं। दोस्तों सबसे पहला फायदा है पाचन के लिए सौंफ के फायदे। दोस्तों आपके पाचन तंत्र अगर जो कमजोर है, आप पेट से परेशान हैं, तो आप सौंफ का इस्तेमाल कर सकते हैं और आपका पाचन तंत्र ठीक हो सकता है। दोस्तों आंखों की रोशनी के लिए भी सौंफ का इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों आंख की रोशनी को सौंफ के इस्तेमाल से आंख की रोशनी बढ़ती है। दोस्तों आपके शरीर का अगर जो वजन बढ़ जाता है तो आप परेशान हो जाते हैं, तो दोस्तों आप लगातार खाली पेट सौंफ का इस्तेमाल करते हैं तो आपके शरीर का वजन भी कम हो सकता है। दोस्तों आपको अस्थमा, खांसी, श्वास संबंधी बीमारी है तो आप सौंफ का लगातार इस्तेमाल कर लेंगे तो आपके अस्थमा, खांसी और श्वास संबंधी बीमारी ठीक हो जाती है। दोस्तों सौंफ के इस्तेमाल से आपके मुंह से दुर्गंध जो आ रही है तो मुंह से दुर्गंध आना भी दूर हो जाता है। दोस्तों आप लगातार अगर जो सौंफ चबाकर खा रहे हैं तो दोस्तों आपके पेट का अगर जो कोलेस्ट्रॉल बढ़ गया है तो आप सौंफ के इस्तेमाल से कोलेस्ट्रॉल को भी कम कर सकते हैं। दोस्तों कोलेस्ट्रॉल को कम करने के लिए आपको सुबह खाली पेट सौंफ को लगातार 10 दिन तक चबाते हैं तो आपके शरीर का कोलेस्ट्रॉल भी कम हो सकता है। दोस्तों अब अगर जो आपको सर्दी खांसी हो गई है तो दोस्तों आप मिश्री के साथ सौंफ का इस्तेमाल कर सकते हैं। चबा चबा कर खाएंगे तो आपकी कफ की समस्या ठीक हो जाती है। दोस्तों मस्तिष्क के लिए भी एक फायदे है। दोस्तों आपका अगर जो ब्रेन याददाश्त कमजोर है तो आप लगातार सौंफ का इस्तेमाल कर सकते हैं तो आप अपने शरीर के ब्रेन को याददाश्त को भी बढ़ा सकते हैं। दोस्तों सौंफ एक ऐसा चीज है जो एक सौंफ से बहुत ही बेजोड़ फायदे हैं, तो दोस्तों आप सौंफ का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों सौंफ को आप मसाले के रूप में प्रयोग करने से पहले आप लगातार सौंफ का 21 दिन तक इस्तेमाल कर सकते हैं तो आपको बहुत ही बेजोड़ फायदे होंगे। दोस्तों सौंफ के 21 फायदे हैं और नुकसान भी है इसके। दोस्तों आमतौर पर सौंफ का उपयोग माउथ फ्रेशनर के रूप में किया जाता है। इसके अलावा भारतीय रसोई में भी सौंफ का इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों सौंफ का वैज्ञानिक नाम फानिक्यूल वल्गारे है। यह पाचन संबंधी समस्याओं से लेकर आंखों की रोशनी बढ़ाने, वजन कम करने और अन्य समस्याओं से छुटकारा दिलाने में भी मददगार साबित होती है। दोस्तों सौंफ के फायदे सेहत में के मामले में बहुत ही अच्छा है और ये आपके लिए बहुत ही अच्छी दवा है। दोस्तों सौंफ का अगर जो रिव्यू आप सभी को अच्छी लगी हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों, साथियों और रिश्तेदारों में शेयर करें। तब तक दोस्तों आइए मिलते हैं एक ऐसे ही नए और फ्रेश वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार।